जाऊंगा। ये क्या है, चलने फिरने में वैसे कोई नहीं दर्द और दबाने में। अच्छा, सूजन है। ये लगती है मैं कि सूजन ही है क्या है ये। हाँ, एक्सरे कराया है? ऐसे कराया तो मामू से हुआ था, डॉक्टर फिर दवाई ले रहा है। ऑस्टियोआर्थराइटिस आया होगा थोड़ा। हाँ, तो मैंने भी थोड़ा गया था, अभी दवाई ले लो। बस में ये भी कहा था भाई इंजेक्शन लगवा लेना आप, समझो तो ठीक समझो। तो मैंने इंजेक्शन तो लगवाई थी, लेकिन महीने 20 दिन हो गए मुझे दवाई लेते हुए। लेट जाओ, थोड़ा सा आगे हो जाओ। हमारे घर क्या है? इसी एक पैर में है। नहीं वैसे चलने फिरने ऊपर जो चढ़ो उतरो तो दोनों में ही होता है दर्द, क्योंकि बारी बारी से चलना पड़ता है अपने पैरों से। वैसे नहीं कोई चलने में ज़्यादा दर्द हो रहा हो या कोई दर्द नहीं है कोई। ऐसे जाओ, बिल्कुल ढीला, वापस आओ।